today. So myself, Dr. Rupali Chaudhary, I am a psychiatrist, and me and my husband both are psychiatrists, and we are running a mental health care de-addiction and rehabilitation center on Patrick Club Road, Valia. And this is our team. Samyak is an attempt. It is a home away from home for chronically mentally ill patients and patients of addiction. And it is just an attempt to regain their lost potential to bring about recovery in totality. And please congratulate our team. There are few patients in the plane along with our staff, and please welcome them. Welcome, Dr. So when Dr. Kavita Chaudhary ma'am came to me and told me to please direct this play, and I like directing plays. So though I am a doctor, psychiatrist, so I was a little bit surprised. Is snoring is that serious problem? And then I came to know snoring is one of the cause for divorces. So definitely when stress comes, psychiatry definitely is correlated, and insomnia or lack of sleep is the most important symptom in psychiatry also. So it was an interesting topic for me. I really enjoyed practicing this play, we all actually, and definitely insomnia, lack of sleep, they are related to many psychiatric disorder, and it is the first symptom of many psychiatric illness also. So we will go with, and we will start with play खर्राटों की बाधा. गुड मॉर्निंग पुणे. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों. बहुउद्देशीय भवन ग्वालियर में आप सबका हार्दिक स्वागत है. आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं खर्राटों की बाधा. ये कहानी है समीर और काजल की. समीर एक होनहार लड़का जो अपने खर्राटों से हमेशा हर जगह पे मजाक का विषय बन जाता है, और काजल उसकी बीवी जो अपने पति के खर्राटों से रात भर परेशान रहती है. साइंस ने आज इतनी तरक्की कर ली है कि हर बीमारी का इलाज संभव है, तो इनके खर्राटों का क्यों नहीं? सही समय पर डॉक्टर कविता चौधरी के मार्गदर्शन से समीर ने भी अपने खर्राटों से छुटकारा पाया. आइए देखते हैं कैसे. संकल्पना डॉक्टर कविता चौधरी, निर्माता डॉक्टर कविता चौधरी, निर्देशक डॉक्टर रूपाली चौधरी, और कलाकार सम्यक मेंटल हेल्थ केयर एंड डी एडिक्शन सेंटर के सितारे. Hello mom, एग्जाम से अब छुट्टी. I'm a free bird now. बस अब डिग्री हाथ में और फिर एक अच्छी सी नौकरी. रिजल्ट आने तक एंजॉय. आजाद पंछी ज्यादा हवा में मत उड़. वैसे कॉन्ग्रेचुलेशंस भैया, आपकी तो एग्जाम हो गई, लेकिन मुझे तो पढ़ना है ना. बढ़िया ही पढ़ाई की बच्ची. पता है कितनी पढ़ाई करती है तू. और हाँ मॉम, आज रात को मंत्रा रिजॉर्ट में पार्टी है. मैं दोस्तों के साथ रात को वहीं रुकूंगा. मॉम, आई एम अ ग्रेजुएट नाउ. जा जा, अच्छा है. वैसे भी मुझे तेरी खर्राटों की आवाज से रात भर नींद ही नहीं आती. बेटा आज ही तो एग्जाम खत्म हुए हैं, आज का दिन तो आराम कर लो, कल घूमने जाना.
और वैसे भी मुझे नाइट आउट बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मॉम, अब मैं कोई छोटा बच्चा नहीं रहा। हाँ, छोटी तो मैं ही हूँ इस घर में। हाँ, चुटकी चुटकी। मम्मा तो सही कहती है, समीर बेटा हवा का झोंका। बड़ी आई हंसने वाली, दांत नहीं हंसेगी। तमम दद्ददात पादम मध्यम पादम अनिष्टं तुड़तुड़ी पादम सुरसुरी प्राण खटकम। बेटा ऐसा नहीं बोलते, वो तुम्हारे भैया है। मैं तो सिर्फ भैया के खराटे और बात की ताकत के बारे में बता रही थी। ठीक है, जो तुम्हारी मर्जी है वो करो, लेकिन एक बात ध्यान रखना, अभी पढ़ाई खत्म हुई है तो अपनी सेहत की ओर ध्यान दो और एक्सरसाइज करना शुरू कर दो। ये जंक फूड, स्ट्रीट फूड मुझे कतई पसंद नहीं है। कल से मेरे हाथ का खाना खाया करो। मॉम, घर का खाना कितना बोरिंग होता है, वही रोटी और सब्जी। आजकल तो जोमेटो, स्विगी, उबर ईट्स, बस ऑर्डर किया और खाना घर पर। इट्स सो कूल, टेक अ चिल पिल मॉम। भैया मेरे लिए जोमेटो पर बर्गर ऑर्डर कर लो ना प्लीज। अब भी मैंने क्या कहा था? ओके मॉम, मुझे लेट हो रहा है, मैं निकलता हूँ। तो देखा दोस्तों, आजकल के बच्चे तो जंक फूड के जैसे आदी से बन गए हैं। और बात सिर्फ यही तक सीमित नहीं है, आगे आगे देखिए होता है क्या। इंटरनेट एडिक्शन और भी कई चीजें, शराब, चरस, गांजा, सिगरेट, ड्रग्स के धुएं की तरह हमारी भारतीय संस्कृति भी फैली होती जा रही है। 4 बोतल वोडका, काम मेरा रोज का, यही ट्रेंड बनता जा रहा है। लेकिन अगर आप अपने आसपास किसी को नशे से ग्रस्त पाए तो घबराए नहीं, तुरंत संपर्क करें सम्यक रिहैबिलिटेशन सेंटर या लॉग ऑन करें www.samyakrehab.com। डायल करें 8552862555। पार्टी रात में 2 बजे तक चलती रही। भाई बच्चे तो थके हुए थे, लेकिन समीर के अलावा कोई सो भी नहीं पाया। तुम्हारे यहाँ तो यार दिवाली पे पटाखे लाते ही नहीं होंगे। हाँ यार, सही बोला यार समीर, तुम्हारे खराटों ने तो हमें रात भर सोने नहीं दिया, इसलिए हमने तुम्हारी खिदमत में एक गाना अर्ज किया है। चलो। तुम साथ लाए, कितने बार बुलाए, रातों भर न जाने कितने खराटे सुनाए, अब तो
have become टिंग टिंग टिंग। लेकिन दोस्तों आखिर दोस्त है, उन्होंने अपनी दोस्ती भी बखूबी निभाई और काजल को इस बारे में किसी ने कुछ नहीं बताया। हो गई पार्टी, जा जाकर फ्रेश हो जा। माँ, पार्टी तो बहुत भूल रही, लेकिन सुबह मेरे दोस्तों ने मेरा मूड ऑफ कर दिया। वे सब मुझे चिढ़ा रहे थे कि मैं बहुत खराटे देता हूँ, और नीलेश ने तो मेरा खराटे वाला वीडियो फेसबुक पे अपलोड भी कर दिया। कराटे मारना तो बहुत आम बात है, ये तो हमारी खानदानी परंपरा है। इसका मतलब है तुम बहुत थके हुए थे और गहरी नींद में थे। दोस्तों का तो काम ही है मजाक उड़ाना, तुम उनकी बातों में मत आओ। रिजल्ट आते ही समीर को एक बहुत बड़ी कंपनी में अच्छी सी नौकरी मिल गई। लेकिन भैया सब कुछ सीधा सीधा तो नहीं होता, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। हाँ, मुझे एक बहुत ही बड़ी कंपनी में HR की जॉब मिल गई है और पैकेज भी बहुत अच्छा है। समीर की लाइफ में सोने का सुहागा नौकरी के साथ छोटी हुई। समीर और काजल की नजदीकियां बढ़ती जा रही थी। कभी गली के इस छोर पे तो कभी गली के उस नुक्कड़ पर ये दोनों पकड़े जाते। आखिरकार एक दिन माँ बाबूजी के कानों तक ये खबर पहुंच ही गई और देखिए छोटा मिल गया। काजल के बारे में क्या सोचा है? व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम फ्रेंड तो हो ही गए हो। मोहल्ले की औरतें बता रही थी कि तुम डेटिंग भी करते हो। मिसेस गुप्ता कल शॉप पे मिली थी, पूछ रही थी बच्चों को बस घूमना फिरना है या सेटल भी होना है। हम दोनों भी एक दूसरे को बहुत चाहते हैं माँ, और आप अगर राजी हो तो शादी का मुहूर्त जल्दी निकाल लीजिए। सुनो जी, ये क्या कहता है? मैं आज ही पंडित जी को बुलवा कर आपका मुहूर्त निकलवा लेता हूँ।